हाँ गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं बेसन का हलवा, जो कोल्ड और कफ में बहुत ज़्यादा आराम देता है। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं और बहुत अच्छी सी रेसिपी है, जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले यहाँ पे लेंगे 1 गिलास के करीब पानी, और इसके बाद हम डालेंगे आधा कप के करीब चीनी। और चीनी जब मेल्ट हो जाएगी, यहाँ पे डाल रही हूँ मैं केसर। ये देखो, तो चाशनी हमारी तैयार है। अब इसको हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच के करीब घी। घी को मेल्ट होने देंगे, और जब मेल्ट हो जाएगा तो यहाँ पे डाल देंगे 1 कप के करीब बेसन। बेसन को हम भूनेंगे 3 से 4 मिनट तक, जब तक कि अच्छी सी महक नहीं आने लग जाती बेसन में। इस तरीके से अभी थोड़ा सा इसको और भूनेंगे। ये देखो, जब तक इसके दाने दाने से नहीं दिखने लग जाते, और ये दिख रहे हैं तो बस करें, बंद भूनना। और यहाँ पे डाल देंगे जो हमने चीनी और पानी गलाया था, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। और चलाते रहेंगे, साथ के साथ डालते रहेंगे थोड़ा थोड़ा करके। इस तरीके से थोड़ा सा और चलाएंगे तो तीसरी बार में सारा पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे 1 गिलास पूरा पानी डाल रखा है, तो जितना पानी रहेगा नाप के बनाओगे तो अच्छा सा हलवा बनकर तैयार होगा। इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से। और ये देखो, थोड़ी देर और इसको चलाएंगे ताकि जो हमने पानी डाला है अच्छे से घुल जाए। और डालने के बाद अब डालेंगे यहाँ पे बादाम, मिक्स कर देंगे। उसके बाद डालेंगे हरी इलायची का पाउडर, और फिर हमने इसको मिक्स कर दिया है और तैयार है हमारा हलवा। मैं इसको परोस कर दिखाती हूँ आपको। बहुत अच्छा सा हमारा यम्मी हलवा बनकर तैयार है। आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाओ, और विश्वास मानो बहुत अच्छा सा हलवा बनकर तैयार होता है। तो कैसी लगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।